ये डॉल्फिन अचानक दादी को समुद्र में गिरा देती है। फिर दादी समुद्र में तैर रही होती हैं कि अचानक उन्हें एक मेगा शार्क मिल जाती है। दादी उस पर बैठकर अपने घर चली जाती हैं और मेगा शार्क को स्विमिंग पूल में छोड़ देती हैं। फिर अचानक मेगा शार्क बहुत बड़ी हो जाती है और उसे देखने के लिए बहुत लोग आ जाते हैं और मेगा शार्क की वीडियो बनाने लगते हैं। फिर वे लोग मेगा शार्क को पकड़ते हैं और अपने साथ शहर ले जाने लगते हैं कि तभी बाढ़ आ जाती है और लोग डूबने लगते हैं। ये देखकर मेगा शार्क ट्रक से कूद जाती है और उसी बाढ़ में पहुंच जाती है। फिर वह सभी लोगों को अपनी पीठ पर बैठाकर एक सुरक्षित जगह पर ले जाती है और सबकी जान बचा लेती है।